हेमंत जी, आपके लिए मैंने बहुत ही प्यारा सा एक लव सा शायरी बनाकर लाया हूँ हेमंत जी। इस शायरी को आप गौर से सुनिएगा। तो चलिए फिर हम शायरी को स्टार्ट करते हैं। दिल की कोने से एक आवाज़ आती है कि दिल की कोने से एक आवाज़ आती है, हमें हर पल आपकी याद आती है। हेमंत जी, कि हमें हर पल आपकी याद आती है। दिल छुपता है बार बार हमसे, कि दिल पूछता है बार बार हमसे, जितना हम याद करते हैं कि आप भी हमें उतना याद करते हैं या नहीं। क्या आप भी उतना हमारी याद करते हैं या नहीं। लव यू हेमंत जी, लव यू। वो वक्त जो लम्हे बड़े हसीन होंगे, कि वो लम्हे बड़ी हसीन होंगे, दुनिया में हम सबसे खुश नसीब होंगे। दूर से आपको इतना प्यार करते हैं हेमंत जी, कि दूर से आपको हम इतना प्यार करते हैं, न जाने करीब होते तुम तो कितना प्यार करते हम, कि न जाने करीब होते तुम तो कितना प्यार करते हम। लव यू हेमंत जी, लव यू। हम आपसे बहुत प्यार करते हैं हेमंत जी, दिल से भी ज़्यादा लव यू।